यार होश हां हां अकल दे मर रे गड्ढे दर्जे ना गोट मार अरे देख कोई कहदा का नहीं हाथ में लटा तो सही ए मरे किने की थी मैंने नहीं बनी ने यार ए रहा हूं ये अल्लाह गली इधर आ है पिया ये कितना मेरा बे मुकाला मना जुल दे ए मर रे पिता बड़ मेरा तेरा काम ठीक है खा मार के को मर रहे मार के को दिखा दे जहां बड़े खड़ा स्पेशल मेहमान है किते है खैर खैर मेहमान आधा ही कोई नहीं था क्यों दर्दन पता नहीं क्या इन्हें मेहमान ही कोई नहीं आया यार अंदरों में हर चीज रखी पिया भेजता है तो चले सोनिया कजले दोस्तों क्या हाल है ठीक हो फिट हो तबीयत पे ठीक है सही तो सारा YouTube चैनल ले दे पे वे टीम चंड है बलोच आज अल्लाह दे हुक्म नाल तो को इंज ही जात घन के जुलदे पे जो तो को देख के मजा आसी किथे जुलदे पे दसे आज मैंने पैसे दरिया सिंध दे किनारे ते 50 दी किनारे दिखने हैं पुआधी दिखने हैं दरिया पार किश्ते ते कीवे मोटरसाइकिल दिखाए दे बोतल चाई खड़े हैं खैर नाल इंदे पेट्रोल गिनसु इंशाल्लाह अल्लाह दे हुक्म दे नाल अगो चलदे पे ये मोटरसाइकिल 4 बंदे बांधे पे तो ठीक है मार का दे थे वाला किनारे से रणी लोग ढाया पे रे दरिया तो खैर इधर छुट्टा पे ये सारे रड़ियां सारे ये दरिया ही वैसे ऊपर लेकिन दी बेचारी को पहले ऐसा माना था सारा देसी जुगाड़ लगा पे खैर नाल ये रिठे दरिया चो पानी चाहते पन ये डांग लगी पी है तले ये सारा दरिया है तीडो फसलां पिलाना ये पीटर है सारे सोच को लगी वधिया भुख अल्लाह मारस राड़ कहनी धानी पिया दोस्त सारे सारे बैगन देरा लग गए दरिया दी 50 दी कंदी आए बैठन हुन माल्टे खुले ने पन तक खांदे पे कंडे ही न भाई काहे नहीं ये नमक बहुत ही ओए हां दरे ए पड़ी चासलो माल्टे एंड ते गन एंड मुकई बैठन से माल्टे ये दे साला उस्ताद बुजुर्ग आखिर छेकड़ी माल्टा बैठा खांदे मीठे वे ये वेचना मन को ये जो दिखा ताकते आ फिट है दिखा दे ये ले कणक शुद्ध तैयार है तो चाचा फिदू लगे खड़े वे तौबा अल्लाह माफ करे बैठे वे कणक तैयार है थोड़ी देर किधर जुलता पाए वे ओए कोई किधर जुलो ये को खादा पूछत नहीं सर दे पर अस्तगफिरुल्लाह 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 अल्लाह माफ करे खुदा देख हालात चेक कर ओए होए गरीबी ना रड़ी में ना अल्लाह गुनाह है मुसलमान है जीवा अल्लाह को तो पनाह मंगो वे देख तो सही वे जालिमा देख सोजा रड़ी ढाया पा अब रा बंदा पड़वान्या
वो ध्यान करो अल्लाह माफ करे सही अल्लाह माफ करे अल्लाह को पनाह है ओए होए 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 अल्लाह हो गया अल्लाह अल्लाह माफ करे भाई दरिया समझे था लथा गए ओए ओए होए अल्लाह माफ करे जिलो थाई जिलो ओए होए होए ओए ओए होए ये देखो तो नहीं पिया मर रहे हैं उड़ते थी बैठी जो मर रो खड़ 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 अस्सलाम वालेकुम मारका देखो बात ये बोला कटाव लगा खड़े फुल वेच मंच पे थारे तजर्बे था हैं पाजी वेच वे था दिखा हां बिका ढंगना मारका दरिया को लगा खड़े कटाव ढा लगी पे फुल अस्सलाम मारका ये देखो बात है सही सफेद तारा खड़े हुए सही कि माहौल है प्रोटोकॉल है सारा जंगल है काफी है बहुत बड़ा जंगल है अल्लाह माफ करे इधर दरिया शेर छेगा जंगल दे सही चई पट्टियां दे काम को अल्लाह पाक माफ करे देखो क्या बढ़ गया बाकी सफेद तो बेहतरीन है खड़े दे दे पर इसी मार के सारे आगो कुड़ दे ना ताजी ये वीवर पूछदा बन भी केड़ा जंगल है वीवर परेशान ना थी सो यार ये स्पीड थोड़ा जल्दी की थी है ना एडिटिंग करें या तो मैं कि जल्दी जल्दी दिखा गी नू वजह को आवाज़ चेंज थी पी है परेशान ना थी सो बिल्कुल भी केरा मलकी देखो हां होश कर होश हां अकल दे मर रे गड्ढे दर्जन गोहट मार अरे बेट कोई कहदा का नहीं हाथ में लटा तो सही ए मेरे किने की थी मैंने सही बनी ने यार ए रहा हूं ये अल्लाह गली इधर आ है पिया ये कितना मेरा पे मुकाला मना जुल दे ए मर रे पिता बड़ा तेरा काम ठीक है ओए बर्बाद थी वो क्या बैठे करने वे क्या बता कर मैं उधर देखो मार के गुरी खाई दे जहां बड़े खड़ा स्पेशल मेहमान है किता है खैर खैर मेहमान आधा ही कोई नहीं था क्यों दर्दन पता नहीं क्या इन्हें मेहमान ही कोई नहीं आया यार अंदरों में हर चीज रखी पिया बिस्तरा है निजाम है सारा सोलर कल्टी ब्लेड हर चीज अल्लाह बंदा मोटरसाइकिल हर चीज है खाद
मार का कोई मेहमान थी वो कहीं बार सारे बोलो यार मेहमान थी वो क्या मसला है खैर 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 लुडो पइये ए दे खटड़े पैन महौल आ भाई मरे खाड़ी का मोबाइल तले भाई सामी मोंदो खड़ ए बर्बाद थी वजा भिड़ दे पावे मर रोग मर रहे घंटा तेरे नलके को संगावना पौंदे हो वैसा ही चंगा ओए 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 कसी ते पेन ना थके उठे वजह थे पाड़े पुत्री हां वीडियो बहुत पाए हैं ये सारी लांच खड़ी है वो भी लांच आनी थी वो भिड़े पाने
पहले करें चोखा लगे बोतल वो पूरी नहीं आ बची वो लगे जना गिद्धे बदया से बस फिट मिनट बाद क्या होगा क्या कपड़ा मैं क्यों प्यासा करना सी ना मैं बस सोपे सी बस ये सुक्का सटा था कट्ठा थी मैंने सलंसर से चले गए फोटो तो बड़ा ही